दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ MI11X या फिर 11 सीरीज़ का कोई और मॉडल है तो उसमें आप यहाँ पे नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करने के लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो ये जो नोटिफिकेशन का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको इस टाइप से नोटिफिकेशंस के सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। और अगर आपको इनमें से कोई पसंद है तो यहाँ पे क्लिक करके उसको सुन लेंगे, और लगाना है तो यहाँ पे क्लिक करके इसको सेट कर लेंगे नोटिफिकेशन के लिए या फिर टेक्स्ट मैसेज के लिए। ठीक है, तो मेरे को ये नहीं पसंद है और मैं डायनेमिक रिंगटोन पे क्लिक कर लूँगी और इनमें से कोई रिंगटोन एक सेट कर लूँगी। तो नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लूँगी और यहाँ से आप इनमें से क्लिक कर सकते हैं, और या मोर पे जाएंगे तो मोर पे आपको सिस्टम की तरफ से जो दिए जाते हैं वो सब देखने को मिल जाएंगे इस टाइप से। ठीक है, और अगर आपको यहाँ पे अपनी पसंद का कोई सेट करना है लोकल रिंगटोन जो आपने डाउनलोड कर रखा है तो चूज़ लोकल रिंगटोन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहीं से आप यहाँ पे कोई भी एक सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर देंगे। जब आप ओके पे क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन के लिए वो सेट हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये रहा। और अगर इनमें से कोई सेट करना है तो यहाँ पे सेट कर लेंगे। डोंट सेट रिंगटोन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे साइलेंट हो जाएगा आपका नोटिफिकेशन साउंड। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड आपका चेंज हो चुका है सक्सेसफुली। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये रहा वो गाना, और यहाँ पे मीडिया का रिंगटोन आ जाता है और यहाँ पे आपका रिंगटोन का ऑप्शन आ जाता है और यहाँ पे अलार्म साउंड आ जाता है। ये साउंड होते हैं कि कितना तेज़ बजना चाहिए, आप चाहें तो इनमें से सेट कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे नोटिफिकेशन रिंगटोन सेट कर सकते हैं। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।